अच्छा बना रही है समान है ना के बढ़ा के फैक्ट तो पड़ेगा ही, सेल कम होगी, मगर वो जो कानून है वो सेंटर में बना है। ये पहाड़ी इलाका इधर नहीं चलता है। क्यों नहीं चलता है? उधर पोल्यूशन ठहर जाता है, इधर ठहरता नहीं इधर। मगर प्रशासन की तरफ से अगर ऑर्डर नहीं, इधर ना ऑर्डर इधर नहीं है, उधर ही है। दिल्ली में ही है। NIR क्या बोलते हैं, मैं तो अनपढ़ हूँ, ऐसी बात नहीं। सर इसकी सेल में तो ज़्यादा इफेक्ट तो पड़ेगा ही, क्योंकि प्रशासन जो है ना हर बार न्यूली ऑर्डर निकालती रहती है। देखेंगे इस पर कितने इम्प्लीमेंट होता है क्या नहीं, ये तो लोगों की ही मर्जी है ना, हमने तो बेचना ही है। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, रिज़ल्ट अच्छा आ रहा है, जैसा लास्ट टाइम था वैसा ही रिज़ल्ट है। तो हमें वो जो 8 से 10 टाइमिंग है उससे कि हमें कोई घाटा पड़ा ऐसा कुछ नहीं है। और क्रैकर्स चलेंगे, 10 के बाद भी चलेंगे और कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है वैसे उस टाइम। ऑर्डर है कि 10 बजे तक ही चलेंगे, नहीं कैसे चलाएंगे? नहीं लोगों के घर पे तो पुलिस घर घर जा नहीं सकती है ना। मतलब उससे आपकी सेल में कुछ इफेक्ट पड़ेगा? नहीं, कोई सेल में इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। कोई कुछ नहीं, प्रॉब्लम हमें कुछ नहीं आ रही है उस प्रॉब्लम से ना। वो तो नहीं आ पाएगी, लेकिन इस बार हमने भी तैयारी जो कम की है, क्योंकि मार्केट में मंदा इतना है कि पिछली बार जो है 25% काम हुआ था और इस बार 15% होगा, क्योंकि लोगों के पास पैसे नहीं है। नोटबंदी की वजह से जो लोगों के पैसे हैं वो बैंकों में चले गए हैं, अब निकालने में भी डरते हैं लोग। देखिए भाई साहब, पहले तो बहुत रौनक होती थी जब हम आते थे, शॉपिंग करते थे, पटाखे लेते थे, लेकिन इस बार ऐसा देखने को नहीं मिला, क्योंकि दिवाली के 5-6 दिन पहले इतनी रौनक होती थी, लोग बड़ी चहल पहल होती थी। इस बार ऐसा कुछ नहीं है, देखने को कुछ नहीं मिल रहा है। दिवाली से पहले संडे को जो लोग पटाखे खरीदते थे वो इस बार नहीं आए। और आप देखिए यहाँ पे, आप देख सकते हैं कि कोई भी कस्टमर नहीं आ रहा है।